हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आज मैं आपके लिए iBell की ब्रशलेस ड्रिल मशीन स्क्रू ड्राइवर लेके आया हूँ। देखिए iBell का, मैंने इसको अमेज़ॉन से परचेज़ किया है। चलो आज इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। पैकिंग तो अच्छी है इसकी। टेक्स्ट इनवॉइस बिल है ये इसका। ये है हमारी ड्रिल। बीस वोल्ट मैक्सिमम लिथियम आयरन बैटरी है इसमें। और ये देखिए कॉर्डलेस डीसी पावर, 20 वोल्ट कैपेसिटी, 1500 mAh की बैटरी है इसमें। 1500 mAh की ड्रिल। वुड स्टील 10 mm 15 mm। नो लोड स्पीड 450 और 1450 RPM। और 3 मोड ड्राइव है, इम्पैक्ट ड्राइवर है, इम्पैक्ट और ड्रिल। और 12 मंथ की वारंटी के साथ आती है ये। इसमें इसका प्राइस 9600 है। देखिए दिख रहा होगा, दिख रहा। चलिए देरी ना करते हुए खोलते हैं। इसका इनोवास है, इसके साथ एक स्क्रू ड्राइवर ऑर्डर दिया है और ऑपरेटिंग मैनुअल, चार्ज दिया हुआ है इसमें, केबल है। बैटरी, तो बैटरी से इसमें। और लाइट वेट है, ठीक है। लॉक है भी ये, प्री लॉक। सेंटर करोगे आप तो लॉक हो जाएगी ये। राइट लेफ्ट 20 क्लचेस है इसमें, देखिए। और इसमें 3 एक ड्रिलिंग है, स्क्रू ड्राइवर। और ये देखिए, आपको इसमें शायद ना दिख रहे होंगे, ये देखिए यहाँ पे ड्रिल के लिए है। हैम्बर भी है इसमें, ये देखिए हैम्बर, ये देखिए हैम्बर, ये ड्रिल और स्क्रू। चलिए बैटरी लगाते हैं इसमें। लाइट भी है इसमें। चलिए दोस्तों, इसकी बैटरी का वोल्टेज चेक कर लेते हैं। इसका 1 पॉइंट कम है 20 वोल्ट से।
इसका भी एक पॉइंट कम है 20 वोल्ट से, मतलब 20 वोल्ट पूरी है। 20 वोल्ट वेट अच्छा है ये बैटरी। तो अगर आपको इसको परचेज़ करना है तो अमेज़ॉन से इसको परचेज़ कर सकते हो आप। ये इसमें 2 स्पीड है, 1 एंड 2nd। इसको ग्रिप देखिए। थैंक यू। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और आप इसे अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हो। थैंक यू।